ये दाढ़ी उठी उठो का चिल्ली चिकेन बनवाई मुझे देखो 400 ग्राम चिकेन नहीं जाइए से हल्का टिके लुण माने स्वाद अनुसार लुण पकईकी रखीदे तापाई आवश्यक ये आमर कॉर्नफ्लावर सोया सॉस चिल्ली सॉस टमाटो सॉस किसी धला राशि आईटी मु गोटे रसुण आ कंचा लंकार पेस्ट बनई माने छेचा कर गोटे अंडा आईंसेटा स्मेल नापाई मु लेंबू किसी नहीं जाइए फास्ट आम लेंबू को पकईकी गोले दबा देखो हाफ ही लेंबू देले कहीं बेसी लेंबू आम जब पकेबा से आंबला हो लेंबूर मंजीटा ये आम ऐड करवानी मुझे देखो गोले देली फास्ट तापरे आम ये जो रसुण आ कंचा लंकार छेचाटा रखी ऐड करदे फ्लेवरटा लेंबूटा ये आड कली कि आम आईंसिया स्मेलटा न आसवाई जो अंडा मुझे रखी ये पकईदेवी ये अंडार धला अंश कहीं पकेबा केसरटा पकेबानी ना तेल से फाटीज देखो केसरटा को ही रखीदेली फास्ट गोल दबा ये मु हल्का टिके टमाटो सॉस पकईदेली कहीं लास्ट जेहतु चिल्ली चिकेन करवा लास्ट आपको पकईबी स्लाइड टिके सोया सॉस हल्का टिके चिल्ली सॉस आ जो आम ये धला राशि रखी धला राशि ये अल्प आड करदे ये धला राशि को आड करदेली आपको गोले दबा कहीं राशिटा पकड़े मुझे भल लगे खावाई आउ जो कॉर्नफ्लावर रखी ये कॉर्नफ्लावरटा आड करदेवी स्लाइड टिके गोलमरीच गुंड पकेली बेसी पकेबेनी हल्का टिके पास्ता मसला कहीं सब बड़े मु पास्ता मसलाटा को फ्लेवर पाई ही ऐड करे ये मु मैरिनेट करी रखीदेली आपको आम 10 ରୁ 15 मिनट एमती रखीदबा चिल्ली चिकेन करने मुझे बड़ बड़ देखो 5टा पियाज नहीं जाइए फास्ट काटिदेवी ये पियाज को देखो मुझे काटिदेली तेल ताती गला आम ये चिकेन को ऐड करदे चिकेन चिली चिकेन कला बेले माने चिकेन को छाणीला बेले सब बेले मीडियम फ्लेम में ही छाणीबे कहीं हाई रे करेंगे ना चिकेन कंचा मीडियम रे कले से चिकेन ठीक आसो आज नाइट रे फ्राइडे तो मॉर्निंग रे मुझे कुछ स्पेशल बन नी आईस हो ना हजबैंड जेहतु ए शिफ्ट ड्यूटी पड़े सकाଳେ तो आने के नथिले से आज नाइट ही बनई तापरे घर को बापा आसी माने कि मो ससुर आसी से गाँव में एका रोचे तो खाଇବା एत भल हो से कहली कौन खाଇବା बनैबी चिली चिकेन ही बनऊ नाइट पाई रुटी ता सहित चिली चिकेन आम जेहेतु चिली चिकेन बनवा तो चिकेन को पूरा हार्ड करवानी टिके स्लाइड करवा सिम एवं करदे सिम करदे से भीतरटा भलसे हो ये देखो ना मो चिली चिकेन छाणिकी बाहर करदे
सेम तेल रे पियाजटा को कर दूची। पियाजटा देखो ये मोर हो गला आम ये आड करदे ये हल्का टिके सोया सॉस ऐड करदेली। चिली सॉस को ऐड करदेली। टमाटो केचप को ऐड करी। ये मुझे सब सॉस को मिसई देली। पियाज को ऐड कर देली। हल्का टिके पास्ता मसला और स्लाइट टिके चिकेन मसला को पकईदेली। मैंने ये मुझे छाणी रखी ये देखो किसी काजू 12-15टा काजू चिकेन और हल्का टिके अल्प टिके स्वीट कॉर्न को ऐड करदेली। एवं मुझे को मिक्स करदे स्लो फ्लेम में ही मिक्स करवा कहीं सब सॉस भितर ऐड हो माने चिकेन भितर सब चिकेन सहित मिसी ये देखो चिली चिकेन रेडी होगा। मुझे गैस टाक बंद करदेली। आपन को ये चिली चिकेन रेसिपी मोर केमती लगे मत कहे कमेंट रे जणाइबे। आपन भी निजे देखो ट्राए करी खांतु केमती लगुच मत कहे। एठी मोर चिली चिकेन रेडी हो गला। नाइट पाई ऑलरेडी मो रुटी बनई देछि। एठी देखंतु भितरे आद्याशा खेलुची। आज बापा आसीचंदी। बापा मामा सहित एठी आद्याशा बसी खेलुची। अजय हाय कर दे ठीक है। हाय सीडी हाय आद्याशा इधर पटनी बड़ दूर ठीक अच्छे। जदि आपन को आज मोर ये ब्लॉग टी भल लगे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देवे। थैंक यू।